عليما قديرا حيا قيوما حيا قيوما الصلاة والسلام على رسول على بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وأصحابه كثيرا كثيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. حيدريم قلندرم مستم حيدريم قلندرم مستم بندائے مرتضی علی هستم سر گرو ہے تمام رندانم کے سگے کوئے شیر یزدانم هزار جان گرامی فدا نام علی اور کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے علی کا نام سن کر اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے اور سچ تو یہ ہے کہ بغیر حب علی متاع نہیں ملتا عبادتوں کا بھی صلا ہرگز نہیں ملتا خدا کے بندوں سنو غور سے
जिसे अली नहीं मिलते उसे खुदा भी नहीं मिलता, क्योंकि अहले नजर की आंख का तारा अली अली, अहले नजर की आंख का तारा अली अली, टूटे हुए दिलों का सहारा अली अली, टूटे हुए दिलों का قابل احترام دوستو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دے پیارے پیارے غلاموں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماہ رمضان المبارک دا اج تیسرا جمعۃ المبارک ہے، اور اس ماہ مقدس دے اندر بہت ساریاں نسبتاں نے سیدہ پاک دا وصال بھی ایسے ماہ مقدس دے اندر ہے۔ ام المومنین حضرت سیدہ اماں جی عائشہ تو صدیقہ دا وصال بھی ایسے ماہ مقدس دے اندر ہے۔ اسلام دی سب دی بڑی کامیابی جنگ بدر بھی اسے ماہ مقدس دے اندر ہے۔ حضور امام المتقین امام الاولیاء داماد مصطفیٰ حسنین کریمین دے بابا جان حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ دی شہادت بھی ایسے ماہ مقدس دے اندر ہے، اور پھر نزول قرآن بھی ایسے ہی ماہ مقدس دے اندر ہے، اور ستائیسویں دی رات دی بھی جڑی حضور دے توسل نال اس امت نو عطا کیتی گئی جڑی ہزار مہینیاں دی عبادت نالوں زیادہ افضل ہے، وہی نسبت بھی زیادہ تر اسے ماہ مقدس دے اندر ہے۔ تو اج دا سبق حضور مولا کائنات دی بارگاہ دے اندر حاضری خلیفہ چہارم داماد مصطفیٰ سیدہ پاک دے سر دے تاج، آپ دی ابتدا بھی مسجد ہے، آپ دی انتہا بھی مسجد ہے۔ ابتدا بھی اللہ دا گھر ہے، یعنی حرم پاک کعبۃ اللہ جتھے آپ دی ولادت ہوئی ہے، تے شہادت بھی مسجد دے اندر ہی ہوئی ہے۔ کتنی بڑی خوش نصیبی ہے، سان لے آئے پہلا تے رب دے گھر دے اندر، آخری سان مکے تے او بھی شہادت بھی مسجد دے اندر تے ولادت بھی مسجد دے اندر۔ آپ دی شجاعت، آپ دی بہادری، آپ دے جنگ دے اندر
आप दे मार के किसे भी जंग दे अंदर नजर मार के वेखिए ते बहादरी जिहड़ी ओ आप दी नजर आउंदी है और आप दी निस्बत जिहड़ी है ओदा भी कोई सानी नहीं कि हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम ने गदीरे खुम दे उते किसे आदमी ने आप दी जात दे बारे दे अंदर कोई ऐसी गुफ्तगू ऐसा अल्फाज बयान कीता कि जिहड़ा हुजूर नूं पसंद ना आया ते सरकार ने हजरत मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हो दा बाजू पकड़ के ते फरमाया मन कुन तो मौला फहाजा अली ओ मौला जिदा मैं मुहम्मद मौला ओदा हजरत अली भी मौला। ये बहुत बड़ा एजाज है, छोटा एजाज नहीं है। एक मुकाम ते फरमाया या अली तुहाडा जिस्म मेरा जिस्म है, तुहाडा खून मेरा खून है, तुहाडा गोश्त मेरा गोश्त है, तुहाडी रूह मेरी रूह है। कोई छोटा एजाज नहीं, लेकिन हुजूर ने हर सहाबी नू अपने अंदाज विच नवाजे है। तो अज जिक्र हजरत मौला अली दा करना है, क्योंकि वक्त थोड़ा होंदा है। अगर थोड़ा जा मौजू नू वसी कीता जाए तो फिर जो मकसूद है वो रह जांदा है। तो आप मस्जिद बैतुल्ला शरीफ काबातुल्ला शरीफ दे अंदर आप दी तशरीफ आवरी हुई सैयदा फातिमा तो ज़ारा दे ए खामद ने, हसनो हुसैन दे ए वालदे गिरामी ने, सोने नबी सल्लल्लाहु ताला ले वाली वसल्लम दे भाई भी ने ते दामाद भी ने, चचा जात भाई ने। हुजूर सल्लल्लाहु ताला ले वाली वसल्लम ने खुद मौला अली दी परवरिश फरमाई। खुद एक वक्त सी घर अली दा सी ते आमद नबी दी सी, बड़ी तवज्जो। एक वक्त सी घर फातिमा बिनते असद दा झोली मौला अली दी अम्मा जान दी सी ते अबू तालब दी हवेली सी ते आमद की दी ये मेरे और तुहाडे लजपाल नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दी। फिर एक वक्त आया घर नबी दा है, वेड़ा नबी दा है, आमद अली दी है। एक वक्त घर अली दा है, आमद मुस्तफा दी है। एक वक्त आया वेड़ा नबी दा है, फिर जुमला कवां आमद हजरत मौलाए अली दी है। अर्ज की फरमाया चाची जान मैं बड़ी चंगी तरह जानना कि तुसा मेरे नाल बड़ी शफकत कीती है, बड़ा प्यार कीता है, बड़ी मोहब्बत फरमाई है। खुद रातां जाग जाग के ते मैं मुहम्मद दा ख्याल रख दियां रहियां, खुद भुखियां रह के मेरा पेट भर दियां रहियां जे। ते एक वक्त सी मेरी कफालत तुसा कीती, हुण मैं भी समझना हुण अली दी कफालत मैं मुहम्मद करांगा सल्लल्लाहु अलैहि व अलैहि वसल्लम। फातिमा बिनते असद आप दी जो आमद दा ज्यादा रवायत ने कि आप आज ते कुछ लोग इनकार कर रहे ने, लेकिन आप आए काबे दे अंदर ने। सैयदा हजरत फातिमा आप दी बीवी भी फातिमा है और आप दी वालदा भी फातिमा है। बीवी फातिमा बिनते मुहम्मद अख सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते चची जान फातिमा बिनते असद है। हजरत फातिमा बिनते असद दा भी बड़ा ही मुकाम है जिदी गोद विच हजूर खेड़ दे रहे। और सैयदा
फातिमा बिनते असद चची जान नू फिर बड़ी मोहब्बत नाल नवाजिया हुजूर ने। जदों विसाल होया ते हुजूर बड़ा ही रोए ने, बड़ा ही रोए ने। इत्थों तक कबर खुद उहदा इंतजाम कीता, कबर दे दाने नू खुद साफ कीता, कबर दे विच खुद लेटे, लेट के कदे सज्जी करवट कदे खब्बी करवट कदे सीधा लेट गए। दो उत्ते खलोते सन, कहंदे ने एक विचों कहंदा या अल्लाह मौत दे दंद हुणे हुणे ही मौत दे दे। दूजा कहंदा खबरदार मौत नहीं मंगनी चाहीदी। उहने कहा इस वेले जायज़, इस वेले जागते बैठे हो जायज़। उन्हें आख्या किवें? कहंदा इश्के कहंदा हुणे ही मौत आवे हुणे ही मरां जिस कबर विच हुजूर लेटे ने ना ओ कबर मैनू मिल जाए। हुजूर कदे सज्जी करवट कदे खब्बी करवट कदे सिद्धे कबर च लेटे क्यों ने? चची वास्ते, चची जान दे वास्ते लेटे ने। क्यों? इनू पता चल जाए आउंदा कौन पिया है, आउंदा कौन पिया है। तो इतनी मोहब्बत सी चची जान दे नाल। लेकिन जदों मौला कायनात आए ने तो फिर हुजूर ने मोहब्बतां दी जड़ा इजहार फरमाया। इंज करके चची कहंदियां ने मैं चूंकि मेरा दिल कीता मैं तवाफे काबा करां ते मैं काबे विच चली गई। ते हालांकि बच्चा पैदा होने वाला होवे ते पता हुंदा है औरतां नूं मुआमलात दा, मुआमलात दी जिंदगी दा। लेकिन अल्लाह ताला ने इन चीज़ां तों बेखबर कर दिता कि अल्लाह फरमांदा है साडी चाहत ए सी कि सारे कोई कोठे को कुलियां विच आउण, अली दी वारी आवे ते मेरा घर होवे मेरा काबा होवे। फरमांदियां ने मैं गई हां काबे दे अंदर ते मेरा दिल कीता कि मैं तवाफे काबा करा। हजरत फातिमा बिनते असद मेरे मौला अली दी अम्मा जान ते सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी चची जान। फरमांदियां ने मैं गई काबे दे अंदर जिथों मैं काबे दा तवाफ शुरू कीता है। एक चक्कर ला के आई हां, दूजा चक्कर ला के आई हां, तीजा चक्कर ला के आई हां। जदों चौथा चक्कर के विच मैं आई ना ते मैनू पता लग गया कि बच्चे दी विलादत दे आसार जाहिर हो गए ने। चौथे चक्कर किन्ने? चार चक्कर। चौथे चक्कर दे अंदर आईए मौला अली दे आउण दा वक्त ए। इह चक्करां दा भी बड़ा ही अजीब जिहा मामला है। अगर मस्जिद दे हरफ गिणीए ते चार बनदे ने, मिंबर दे हरफ गिणीए ते चार बनदे ने, हकीकत दे हरफ वेखीए ते चार बनदे ने, मारफत दे हरफ वेखीए ते चार बनदे ने, बतूल दे हरफ गिणीए कितने चार बनते ने, सोने मुस्तफा दे यार गिणीए ते चार बनते ने, ते चक्कर भी चार ही ने। फरमांदियां ने मैं काबे दे अंदर कली नहीं तवाफ कर रही, होर लोग भी मक्के दे रईस तवाफ कर रहे सन, मैं भी कर रही सां। मैनू ये पता लग गया कि बच्चे दी विलादत दा वक्त करीब आ गया ते मैं उत्थे ही मालक नाल तार जोड़ी। मालका घर नहीं जा सकदी, घर जा नहीं सकदी, इत्थे को पर्दा नहीं, कोई ओट नहीं, कोई ओला नहीं, ते की करां? आवाज आई चल कोई गल नहीं, तेरा घर नहीं साडा घर ते है ना, जाग के तुसां गल सुननी है। हां जी, चल तेरा घर नहीं, यार होवे ना ते यार नो कम पै जाए ते यार होवे वफादार। वो बंदे दा पुत्र होवे ओंदा ना होवे तो परेशान हो जाना, तो कहंदा यार घर भी तेरा है, वर भी तेरा, सब कुछ ही तेरा है, फिर की वफादार होवे ते मुनाफक ना होवे। ते आख्या या अल्लाह की करा, घर दूर है, चल नहीं सकती, कदम चुक नहीं सकती, हालत इस तरह दी है, की करा, घर नहीं जा सकती। फरमाया कोई गल नहीं, अजे भी थोड़ा जौक नहीं बनया मेरा ख्याल गल सुन दा, कोई गल नहीं, तेरा नहीं साडा ठिया है ना। या अल्लाह को कोठा नहीं, को कमरा नहीं, अकेड़ा कल्ले ने। फ
फरमांदियां ने मैं ना काबे दी दीवार दे नाल ना टेक ला के ते बह गईयां ते सोची पै गईयां की बनेगा। आवाज आई फातिमा ए आउन वाला वजहुल्लै आउन वाला असदुल्लै एदा चेहरा वजहुल्लै नजर इला वजह मुस्तफा फरमांदे ने अली दा चेहरा वेखना इबादत है। आउन वाला असदुल्लै एदा चेहरा वजहुल्लै एदी विलादत जगह काबतुल्लै। फरमांदे ने टेक ला के बैठिया ते परेशान अचानक मैं वेखिया दीवारे काबा फट गई। हजरत सैयदा हजरत बीबी फातिमा बिनत असद मौलाए कायनात दी अम्मा जान जेर नशीन बात रवे एक फातिमा बिनत मुहम्मद जेड़ी अली दी बीवी बनिया ने एक माए फातिमा बिनत असद ओ भी फातिमा ए भी फातिमा। फरमांदियां ने मैं काबे दी दीवार दे नाल टेक लाई दीवारे काबा फट गई अंदरों आवाज आई फातिमा अंदर आ जा। आप फरमांदियां ने मैं काबे दी अंदर जड़ी या अपना खालक ने आखिया तू मेरी बंदी मैं तेरा रब तेरा घर नहीं ते साडा घर ए साडी तमन्ना ही साडी आरज़ू वे ए विलादत काबतुल्लै जिथे लोकां दा हज हुंदा उस जगह ते मौलाए कायनात दी आवरी होई है तशरीफ आवरी विलादत होई है। आप फरमांदियां ने मैं काबे दी अंदर टुर गई लोग तवाफ पे कर दे ने एक दूजे नो कहंदे ने एथे हुणे ही फातिमा सी लब लब थके नबी दी चाची नजर नहीं आउंदी ओ जिन्ना नो मेरे नबी दी चाची नहीं नजर आउंदी ओना नु नबी नजर कित्थों आवे। आप फरमांदियां ने मैं काबे दे अंदर अमरे इलाही आया है पुत्र मेरी गोद विच आया सैयदा हजरत फातिमा बिनते असद सैयदा पाक दे सिर दा ताज सैयदा जारा दा ताज मां दी गोद विच आई। फरमांदियां ने एक रात गुजरी एक दिन गुजरिया दो रात गुजरी दूजा दिन गुजरिया तीजी रात तीजा दिन उधर मेरे नबी दी बारगाह दे अंदर सोहणिया तुहाडी चाची दा पता कोई नहीं फरमाया लब्भण दी लोड़ कोई नहीं हजरत ओ है किथे फरमाया दसण दी भी इजाजत कोई नहीं। चौथा दिन चढ़िया पुत्र नूं गोद दे अंदर ले आए हर पासों मुबारकां दी सदाए फातिमा तेनू मुबारक होवे तेनू मुबारक होवे। उधर मेरे नबी नूं पता चलिया मेरे नबी दे दिल दे अंदर इतनी खुशी आई है चल सका नहीं मेरा चचा गाता है मेरा वजीर आया है मेरा मशीर आया है मेरा वजीर आया है मेरा मशीर आया है। सरकार चलते चलते अबू तालब दे कोल चचा जी मुबारक होवे रब ने तुहानू बेटा दिता है। इधर चचा बिल्कुल खामोश है फरमाया चचा जी अल्लाह ने नेमत अता फरमाई है तुसा खैर मुबारक नहीं आखिया। कह लगा भतीजे पुत्र तेरा बने दिता अखा तो नबी नहीं अज तीन दिन हो गए ने अली अख नहीं खोलदा
अल्लाह की कसम है लोगों ने रौला पाया है जिदा मोहम्मद अली जिसका नाम है जिदा नाम मोहम्मद कंड दे पिछे नहीं जानता दीवार दे पिछे नहीं जानता। मैं क्या ये नौकर है ये खादम है ये गुलाम है ये सहाबी है ये मेरे नबी दा वीर है ए मेरे नबी दा मशीर है इनू पता लग गया आख उदों खोलनी है जदों सोना सामने आना तीन दिन हो गए अख कोई नहीं खुली फरमाया चचा जी खैर मुबारक नहीं आखिया पुत्रा पति पुत्र तेरा बदीता है लेकिन अखा तो नबी नहीं मेरे नबी ने इंज करके फरमाया चची जान जरा इनू नबुवत दे बाजुआ ते लटा दियो इंज करके नबी दे हथा नबुवत वलायत नाल लगाए वलायत दा वजूद नबुवत नाल लगाए इंज समझो मोहम्मद दा वजूद अली नाल लगाए अली दा वजूद जेड़ा मोहम्मद मुस्तफा दे नाल लगाए अली नू पता लग गया ओ जिदा इंतजार ओ आ गया जिदे इंतजार विच अखा बंद कीतियां ओ सोना नबी आ गया इंज करके हथा ते पाया अली ने टिकटिकी लगा के वेखिया फरमाया चची तू कहनी है बच्चा वेखदा नहीं जिवें इने वेखिया अज तक किसे ने जिमें अली ने वेखिया अज तक किसे ने वेखिया ही कोई नहीं। इधर जनाब हजरत मौला अली रदी अल्लाह ताला नौ दे कोलों किसे ने पुछिया तुसी इतनी बड़ी शुजात ते मालिक हो ये इतनी ताकत कित्थों आई फरमाया इस हरी से खान नल नहीं आंदी एक जनाब ताकत जी चीजा दुनियावी दे नल खान नहीं आंदी फरमाया ये जितनी भी ताकत ला पे तहने मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पुछिया यो किवें फरमाया कदे कदे इंज हुंदा सी सरकार फरमांदे सन चची जरा मेनू अली नू दे दे सरकार मेनू अपनी गोद दे अंदर लैके अपने नाल बिस्तर ते लटा के अपने नाल लटा के फरमांदे सन अली जदा मुंह खोल अली जरा मुंह खोल मौला अली फरमांदे ने मैं नबी दी जुबान चूस दियाई चूस दियाई चूस दियाई सौ जांदा सा आप फरमांदे ने जितनी भी ताकत मुस्तफा दे लाब दी ताकत है आओ कौन अली किस शान दा मालक अली मेरे नबी ने फरमाया मौला अली जवान हो गए फरमाया अली एक गल ते दस आका यो कौ फरमाया जदो तू पैदा हो पूरे मक्के दे अंदर शोर मच गया बच्चा ना बिना पैदा हो तू तीन दिन तक अख ना खोली इदी वजह की है अर्ज कीतिया का कोई अख मिलान वाला आंदा कोई अख मिलान वाला आंदा ते अली अख मिलांदा ओ जे बलियां ते ताजदार दी ए शान ते दसो मेरे आका दा फिर की मुकाम है कौन अली मैं तेरी जुर्रत तो कुर्बान तेरी तिलावत तो कुर्बान तेरी बहादरी तो कुर्बान तेरे इलम तो कुर्बान अलामा शरानी रहमतुल्लाहि ताला ले फरमांदे ने अली दे इलम दा किया ले मौला अली फरमांदे ने कुल कुरान मजीद दा इलम जेड़ा है कुल कुरान मजीद दा इलम जेड़ा है ए कुरान मजीद दी सूरा यासीन दे अंदर है आप फरमांदे ने सूरा यासीन
यासीन दा इलम जेड़ा है ए सूराए फातिया दे अंदर है कुल सूराए फातिया दा इलम जेड़ा है ए बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फरमाया कुल सूरह फातिया दा इलम बिस्मिल्लाह शरीफ दे अंदर और पूरी बिस्मिल्लाह शरीफ दा इलम बे दे नुक्ते दे अंदर है और मौला अली फरमांदे ने मैं उस बे दा नुक्ता बे लिखी है ते बे थले नुक्ता ना होवे ते पता ही नहीं लफ्ज की है जिन्नी देर तक ओदे ते अराब नहीं आएगा जबर जेर पेश या नुक्ता नहीं फरमाया उस बे दे जड़ा बे थले नुक्ता है ना ओनो अली आंदे ने बोलो नो ओनो अली आंदे ने अगली गल सुनो फरमाया जड़ा बे दे थले जेर बेबाद ये ते पता नहीं जबर आई ते बस बनांगे जेर आई ते बिस बनांगे फरमाया बे ते थले नुक्ता अली ये नुक्ता ते नुक्ते ते थले जड़ी जेरे ओ सैयदा ए ज़ैनब है अली दी धीए हुसैन दी पैने ओ बेदी सेर जेड़ीए एओ घराने किस इलम दाश अपना ताकत रखन वालाए मेरे नबी ने फरमाया आना मदीना तो लगेल में वा अली की ओन बाबोहा फरमाया मैं इलम दा शहर अली ओ दा दरवाजा है आओ इलम कितना अता कीता है मौला अली दे कोल मदीने दिया गलियां दे अंदर कुछ मुनाफिक भी सन बेईमान भी सन पीछे नमाज़ा पढ़न वाले दाड़ियां भी रखन वाले पक्का भी बनन वाले लेकिन नबी नाल मुखालफत कर देने मदीने दे अंदर रौला पै गया के जनाब नबी नू अगर इलमे गैब बुंदा दीवार दे परले पासे दा पता युंदा कांड दे पीछे दा पता युंदा ते ए सानू अपनी मजलस विच्चों अपनी मस्जिद विच्चों अपनी महफल दे विच्चों बार कढ देंदा लिहाजा पता नबी नू कोई नी बात निकली चलदी हजरत मौला अली खलीफा चहारम फातिमा रदी अल्लाहु ताला अनहा दे सर ताज हसनैन करीमैन दे बाबा जान दे कोल यानी के मौला अली दे कोल पहुंची आप चलदे चलदे मस्जिद दे अंदर गए हुजूर दे मिंबर ते बह गए मिंबर ते बह के ऐलान कीता ओ मेरे नबी ते इलम दे बारे च मुंह मारन वालियो बगियाड़ो ओ मैं मोहम्मद नहीं मैं अलिया मैं मोहम्मद नहीं मैं अलिया मैं सरदार नहीं मैं नौकरा मैं रसूल नहीं मैं सियापिया मैं उस्ताद नहीं मैं शागिरदा मैं आका नहीं मैं गुलाम जेड़ियां इतराज तुसी मेरे नबी दे बारे च कर दियो आओ अज मैं नौकरों के शागिरदों के खादमों के सियापियों के ए मैं नबी दा खादमों के सलोनी अम्मा दो नल अर्श फरमाया तुसी जमीन दियां गलना कर दियो दीवार दे परले पासे दियां गलना कर दियो तुसी कंड दे पीछे दियां गलना कर दियो आओ मैं नौकरों के नबी दा गुलामों के नबी दा सियापियों के अज जमीन नहीं मैं अर्श दी भी खबर देना अज मैं सलूनी अम्मा दो नल अर्श सलोनी
पूरी मस्जिद नबवी भरी हुई है, सरकार दे गुलाम बैठे ने। फरमाया सलोनी है कोई सवाल करने वाला, है कोई सवाल करने वाला, है कोई सवाल करने वाला। मजमे दे विचों एक बंदा उठ के खड़ा हो गया, कह लगा या अली जेकर इतने बड़े इलम दा दावा की ताई, पर ए दस कदे खुदा भी वेख आई आप दे चेहरे ते जला लाया। फरमाया सवाल करने वालिया अली दी अल्लाह दी अल्लाह अली नो अल्लाह दी कसम है जिदे कब्जा है कुदरत दे अंदर अली दी जाने। अली एक सजदा करदा उस वक्त तक कदे दूजा सजदा नहीं कीता जदों तक मैं खुदा नू वेख नहीं लैंदा। अली एक सजदा करता है उस वक्त तक दूजा सजदा नहीं करता जितनी देर तक खुदा नू वेख नहीं लैंदा। सवाल करने वाला बह गया, ओए ते मेरे नबी दे इलम दे बारे च गल करदे ने, मेरे नबी दा गुलाम है। फरमाया सलूनी अम्मा दोनल अर्श, है कोई सवाल करने वाला, है कोई सवाल करने वाला। अचानक मस्जिद नबवी दे मेन गेट दे विच एक बंदा दाखिल होया, अज नबीए ओपराए पराया जिया बंदा आया, आके कहंदा या अली जेकर इतने बड़े इलम दा दावा कीता है फिर ए दस इस वेले जिबरील किथे ने, इस वेले बाकी मुके ही पै जाए इस वेले, इस वेले इत्थे बह के मैं दावा कर सकना मैं डरना कोई मुक बंदा सवाल ना पूछ ले मैनू खरे आना है कि नहीं आना, ते नबी दे मिंबर ते बैठा है। बोलो इस वेले जिबरील किथे वे, मौला अली दी निगाह उठी केड़ी वलायत दी निगाह, इत्तकु फरासतिल मोमिन فَإِنَّهُ يَنْظُرُ بِنُورِ اللَّهِ। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमांदे ने वली दी फरासत कलों डर, वली दी नजर दे कलों डर, क्योंकि तू ते अपनी अख नाल वेंदा है। जदों वली वेंदा अल्लाह दी अता कीते नूर नाल वेंदा है। मौला अली दी निगाह उठी ते सिदरा तो पार हो गई, नजर झुकी ते तहत सरा तक पहुंची, नजर मारी तहत सरा ते भी जिबरील कोई नहीं, उता नजर मारी सिदरा दी कुल्ली खाली नजर आई है। मुस्कुरा के फरमाया जिबरील तू है या रब ने बनाया ही कोई नहीं, जिबरील तुम्हें या रब ने बनाया ही कोई नहीं। पूछिया अली ये किवें आखिया, जे फरमाया मैं नजर चुकाई सिदरा तक मेरी नजर गई जिबरील कोई नहीं, मैं नजरां चुकियां सत्तां आसमानां तो पार, अगे सिदरा दी कुल्ली खाली नजर आई है। ए मेरे नबी दा गुलाम है, मैं तुहाडे अगे सवाल करना तुसी अगों पूछ लेना। मौलवी जी तुसी कहंदे हो नबी देंदा कुछ नहीं, नबी दे कोई नहीं सकदा। मैं आख्या अकल दिया अन्या, नबी कोलों दस्तार लैके, नबी कोलों इलम लैके, नबी कोलों मुसल्ला लैके, नबी कोलों हदीस लैके, सारा कुछ लैके कहना नबी देंदा कुछ नहीं। मैनू दस तेरे घरों निकले आ सारिया इज्जत नबी दा सदका, अज अलामा साहब ते नबी दा सदका, अज कारी साहब ते नबी दा सदका। कुरान नबी कोलों लिया, इलम नबी कोलों लिया, मुसल्ला नबी कोलों लिया, इज्जत नबी कोलों लई, पर जिन्ना कदर कीती
ਉਹਨਾਂ ਰੱਬ ਨੇ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ ਏ। ਆਓ ਲੋਕੀ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਨਾਬ ਨਬੀ ਤੇ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰਾਨੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕੋਲ ਨੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਏ। ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਿੰਬਰ ਰਸੂਲ ਏ, ਮਿੰਬਰ ਰਸੂਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਲੀਫਾ ਰਸੂਲ ਏ, ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਦੇ ਸੈਯਦਨਾ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਪਾਕ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲੇ ਚੱਲਦੇ ਚੱਲਦੇ ਸਫਾਂ ਚੀਰਦੇ ਚੀਰਦੇ ਮਿੰਬਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ। जिन्ना अदब कीता है मिंबर दे करीब आए, अगे जनाब खैज़ुल मुनाफिकीन बैठा है जिदा ना सुन के कैसो किसरा दे तख्तां दे बादशाहां दा बैठियां पेशाब निकलदा है। ओदे सामने हुसन आए ने आके कहंदे ने या अमीर ए मिंबर तुहाडा है या के मेरे नाने दा है। मिंबर ते वक्त दा खलीफा बैठा है, इत्थे तुसीं किसे नाज़म नूं नहीं पुछ सकदे वी जनाब कुर्सी कित्थों लब्भी जे। वक्त दा खलीफा है, कह लगा हुज़ूर कल भी मिंबर तुहाडा सी ते अज भी मिंबर तुहाडा ही है। हां जी, ए कल भी मिंबर ਤੁਹਾਡਾ ਸੀ ਅੱਜ ਵੀ ਮਿੰਬਰ ਤੁਹਾਡਾ ਤੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਰਹਿਣਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਸਾਡਾ ਤੇ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਓ। ਖਲੀਫਾ ਵਕਤ 26 ਲੱਖ ਮੁਰੱਬਾ ਮੀਲ ਦਾ ਹਾਕਿਮ ਜਿਹੜਾ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਵੇਖੇ ਤੇ ਸੂਰਜ ਆਪਣੀ ਤਪਸ ਛੱਡ ਦੇਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਆਰਡਰ ਕਰੇ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇਲ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਮੀਨ ਆਪਣਾ ਦਰਿਆ ਨੂੰ ਖਤ ਲਿਖੇ ਤੇ ਦਰਿਆ ਬਹਿਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਵੇ। ਸਾਡਾ ਨਾ ਥੱਲੇ ਆ ਜਾਓ, ਥੱਲੇ ਆ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਥੱਲੇ ਆਏ ਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਹਸਨ ਪਾਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਨੂੰ ਥੱਲੇ ਲਾਹ ਲਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਲੋਕ ਸਾਲਸਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਆਖਿਆ? ਫਰਮਾਇਆ ਆਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਜਾਓ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਓ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਯਾਰ ਹਸਨ ਪਾਕ ਨਾ ਲਾਣ ਲੱਗਿਆ ਦੇਰ ਲਾਈ ਜੇ ਤੇ ਨਾ ਬਿਠਾਣ ਲੱਗਿਆ ਦੇਰ ਕੀਤੀ ਜੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਆਇਆ ਸਾਂ, ਸਿਰਫ ਨਬੀ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰ ਦਿਓ, ਨਬੀ ਦੇ ਦੋਹਤਰਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰ ਦਿਓ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਮੁਕਾਮ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਆਇਆ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੀ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੀ ਕਦਰ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਕਦਰ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਆਪ ਦੇ ਇਲਮ ਦੀ ਬਾਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਬਣ ਕੇ ਮੇਰਾ ਸਫੀਰ ਬਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਦੀਨ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਫਲਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਫਲਾਂ ਗੜ੍ਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਲਾਂ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਪਾਦਰੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਚਲਾ ਜਾ ਕੇ ਤਾਬ ਤੇ ਹੱਕ ਦੇ ਮੈਂ ਦੀਨ ਸੱਚਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਕਮਲੀ ਵਾਲਾ ਸੱਚਾ ਰਸੂਲ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਗਏ, ਜਾ ਕੇ ਪਾਦਰੀਆਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਵੱਡੇ ਪੋਪ ਤੇ ਵੱਡੇ ਕਾਦਰੀ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਜਨਾਬ ਪਾਦਰੀ ਜਿਹੜੇ ਸਨ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਜਨਾਬ ਜ਼ਬੂਰ ਦਾ ਇਲਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਤੌਰਾਤ ਦਾ ਇਲਮ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਇੰਜੀਲ ਦਾ ਇਲਮ ਹੈ। ਇਤਨੀ ਗੱਲ ਜ਼ਿਹਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਿਠਾ ਲੋ, ਉਹ ਜੇ ਨਬੀ ਦੇ ਨੌਕਰਾਂ ਦਾ ਇਹ ਹਾਲ ਹੈ ਦੱਸੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਇਲਮ ਦਾ ਕੀ ਕਮਾਲ ਹੋਏਗਾ। ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਚਲੇ ਗਏ, ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਮੈਂ ਨਬੀ ਦਾ ਖਲੀਫਾ, ਮੈਂ ਨਬੀ ਦਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ, ਮੈਂ ਨਬੀ ਦਾ ਸਫੀਰ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਕਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਪੈਗਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜਨਾਬ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ, ਤੇਰਾ ਤਾਰਫ ਕੀ ਹੈ? ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸੋਹਣਾ ਨਬੀ, ਇਲਮ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ,
मेरा नबी इलम दा शहर है। मेरे नबी ने फरमाया अली तू इलम दे शहर दा दरवाजा है। उन्होंने आख्या साडियां जिंदगियां गुजर गईयां इलम हासिल कर दियां। तौरात दा इलम साडे कोल, ज़बूर दा इलम साडे कोल, इंजील दा इलम साडे कोल है। कोई कहंदा मैं बरतानिया चो पढ़ के आया, कोई कहंदा मैं फ्रांस विचो इलम हासिल करके आया, कोई कहंदा मैं शाम विचो पढ़ के आया। तू इलम दे शहर दे दरवाजा, शहर दा दरवाजा किवें बन गया? आपने फरमाया तुहानू मुखालफत या के इख्तलाफ है, तुसी सवाल करो मैं ओदे जवाब देवांगा। मैं नबी दा नुमाइंदा बन के आया। उन्हें आख्या गल सुन अली, असी बारह बंदियां, बारह पादरियां, बारह पौ वड्डे आ, साडे बारह सवालों का जवाब दे दे। जे तू दे छड्डिया असी तेरे दीन दे अंदर आ जावांगे, पर जे तुझे ना दे सकिया तेनू साडा दीन कबूल करना पैगा, क्योंकि फिर साडा दीन सच्चा होएगा। आपने फरमाया तुसी सवाल करो, मुझे अली कहते हैं। तुसी सवाल करो, मैनू अली आंदे ने। ये गल ज़ेहन विच रखना, ये नबी कोलों इलम लैण वाला, नबी दे कदमां विच बैण वाला है, नबी दी गुलामी करन वाला है। उस्ताद दा मुकाम शागिर्द नालों पढ़ाण वाले नबी पाक ने पढ़ाया किंज अली मूँह खोल, अली मूँह खोल। मौला अली ने मूँह खोलिया, जुबान चूस दे जा रहे ने, इलम मुंतकिल हुंदा जा रहे हैं। मौला अली फरमांदे ने मैनू मुस्तफा ने इंज इलम दिता है जिवें एक चिड़िया सारा दिन अपने पक्षियां दे वास्ते चोगा इकट्ठा करके ऐस गले दे अंदर जमा करके रखती है। जदों अपने घोंसले दे अंदर जांदी है, बच्चा मूँह खोलदा है, ओ सारी खुराक जिहड़ी है बच्चियां दे मूँह दे अंदर पा छड्दी है। मौला अली फरमांदे ने मेरा सोहणा आका रब कोलों इलम लै लै के मैनू इंज दें दे जिमें चिड़िया अपने बच्चियां नू खुराक देनी है। फरमांदे ने मैनू मुस्तफा ने इंज इलम अता कीता है। उन्हें आख्या जनाब अगर तू साडे सवालों का जवाब दिता असी तेरे, जे ना दिता ते तू साडा। आपने फरमाया मुझे अली कहते हैं। उजी आखो सुभान अल्लाह, मुझे अली कहते हैं, मुझे अली कहते हैं। तुसी सवाल करो मैं जवाब देवांगा। हुण उन्हां सवाल की कीता, उन्हें आख्या वो एक बता जिसका दूसरा कोई नहीं वो दो बता, जिसका तीसरा कोई नहीं वो तीन बता, जिसका चौथा कोई नहीं वो चार बता, जिसका पांचवा कोई नहीं वो पांच बता, जिसका छठा कोई नहीं वो छह बता, जिसका सातवा कोई नहीं वो सात बता, जिसका आठवा कोई नहीं वो आठ बता, जिसका नौवा कोई नहीं वो नौ बता, जिसका दसवा कोई नहीं वो दस बता, जिसका ग्यारहवा कोई नहीं वो ग्यारह बता, जिसका बारहवा कोई नहीं वो बारह बता, जिसका तेरहवा कोई नहीं असी बारहवा। साढ़े सवाल बारह ने। हुण अली कौन है? मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा। मेरे लजपाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं इलम दा शहर हाँ, अली दा दरवाजा है। हजरत मौला अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमान लगे कुरान विच्चों फरमाया कुल हुवल्लाहु अहद। चलो माशाल्लाह जागदे बैठो जी आपको सुभान अल्लाह। फरमाया कुल हुवल्लाह आहद, फरमाया ओ एक अल्लाह, ओ वहदा हुए, ओ ना शरीके, ओ ना सानी कोई नहीं, ओ ही माबूदे, ओ दे सिवा इबादत दे लायक कोई नहीं, मेरा एक कोई अल्लाह है कल्ला है।
हैं। फरमाया वो एक अल्लाह है जिसका दूसरा कोई नहीं, उन्हें आख्या वो दो बता जिसका तीसरा कोई नहीं। फरमाया वजा अल्लैला वन नहा, अल्लाह ने एक रात बनाई है दूजा दिन बनाया तीजी शाय कोई नहीं। फरमाया एक वो दो ने एक रात ते दूजा देने तीजी शाय कोई नहीं, वो तीन क्या है जिसका चौथा कोई नहीं। फरमाया आदम तो चल के इस दीन मुहम्मदी तक हर मजहब के अंदर तीन तलाका ने, चौथी तलाक कोई नहीं, तलाका तीन ने, वो चार क्या है जिसका पांचवा कोई नहीं। आपने फरमाया सिमता मशरक मगरब शमाल जनूब किनिया बन दिया ने, चार सिमताएं, पंजवी सिमत कोई नहीं, वो पांच बता जिसका छठा कोई नहीं। फरमाया फजर जोहर मगरब ते फजर मगरब जोहर ते क्यों घट बोलते इशा वाले आते को नहीं ना क्यों जी जी गल किसी लत्त च पानी पै गया तू थक गया कोई दिहाड़ी ला गया मस्जिद हर सहूलत मौजूद है एक मशीन भी रखनी चाहिए क्यों जी वह भी दो चार मशीन बंदे अंदर आन लो सरकार थोड़े पास मशीन रखी है ये थोड़ी लत्त दबाएगी हूं तुम ना नमाज पढ़न के काबिल हो गए सुभान अल्लाह कुछ आखो इंज भी नहीं थके पे होंगे बंदे बड़े अज फिर मैं थकिया हूं शायद अच्छा वो पांचवा क्या है जिसका छठा कोई नहीं। फरमाया हु वल्लज़ी खलक समावाति वन अर्द फी सित्तति अय्यामिन सुम्मस्तवा, अल्लाह करीम ने कुरान मजीद के अंदर तीन रातां ते तीन दिनां दे अंदर ऐ कुल कायनात बनाई है। फरमाया ते छे बनते ने सतवा कोई नहीं। अलम तरो कैफा खलक अल्लाहु सबा समावाति जवाब दे जेड़ा सवाल मौला अली कुरान चुकते ने। फरमाया मैं इलम नबी इलम का शहर मैं इलम दे शहर का दरवाजा कुल कुरान का इलम सूरह यासीन के अंदर सूरह यासीन का इलम सूरह फातिहा के अंदर सूरह फातिहा का इलम बिस्मिल्लाह शरीफ के अंदर बिस्मिल्लाह दी बे दा नुक्ता अली है ये बेदा नुक्ता अली है। फरमाया आलम तरो कैफ खलक अल्लाह सबा समावाति तिबाका, फरमाया अल्लाह ताला ने सात आसमान बनाए ने, आसमान भी सात जमीना भी बोलो बोलो आसमान भी सत जमीना भी सत ने हफ्ते दे दिन भी सत ने तवाफे काबा भी सत ने नबी पाक दी औलाद भी सत है अठवीं औलाद कोई नहीं। वो आठ बता जिसका वो आठ बता जिसका नामा कोई नहीं। मौलानी फरमांदे ने तिल का आशारा तुन का मिला जाली कली मल्ला में अकुन अहलो हो हादिरिल मस्जिदिल हराम। फरमाया अगर को बंदा हज वास्ते जांदा है हज करदियां रुकन पूरे करदा है, अगर हज करदियां कोई रुकन रह जाए ओदे वास्ते हुक्म है वे उचिया को सुभान अल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा तवज्जो करना आठ आठवां क्या है जिसका नावा कोनी। फरमाया वा यहमिलु अर्शा रब्बिका फौकहुम यौमा इज़िन समानिया, अल्लाह ताला दे अर्श नु आठ फरिश्ते हामिलीन पकड़ के खड़े ने, नौवां फरिश्ता कोई नहीं। वो नौ क्या है जिसका दसवां कोई नहीं। फरमाया हजरत सालेह अलैहि सलाम दे उम्मती नौ सन बागी दसवां उम्मती बागी कोई नहीं।
नहीं, वो दस बता। फरमाया दिल का शर्त उनका मिला। अगर कोई बंदा हज करदिया रुकन भूल जाना है, ओदे वास्ते हुक्म है वे तीन मक्के रोजे रखे, साता के घर रखे, दिल का आशारा तुन का मिला। तीन ते सात दस बन देने ना, ग्यारवा रोजा कोई नहीं। उन्हें क्या वो ग्यारह बता जिसका बारवा कोई नहीं। आपने फरमाया इल्ली राई तू आहदा आशारा कौ कबू व शम्स वल कमरा राई तो हमली साजदी। फरमाया हजरत यूसुफ अलैहि सलाम दे भाई किन्ने ने पता तो किन्ने ने किन्ने यारह भाजी यूसुफ अलैहि सलाम दे भाई किन्ने ने बारहवीं ते आप ने किन्ने भाई ने। फरमाया यारह भाई बारवा भाई कोई नहीं, वो बारह बता जिसका तेरवा कोई नहीं, वो बारह बता जिसका तेरवा कोई नहीं। आपने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह दे हरूफ बारह, मुहम्मद रसूलुल्लाह दे हरफ बोलो बोलो तौहीद दे हरूफ बारह, रिसालत दे हरफ बारह, हजरत याकूब अलैह सलाम दे पुत्र बारह ने। फरमाया साल दे महीने बारह ने, जिस दिन मेरे नबी दी आमद हुई है ओ बारह रबीउल अव्वल, ओ तारीख बारह। हजरत अब्दुल मुत्तलिब दे औलाद बारह, तेरवी औलाद कोई नहीं। आपने फरमाया पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह हरूफ बारह, मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ रिसालत हरूफ बारह। वो सारे कट्टियों के गंदे ने यार समझ नहीं आती, जेड़ा सवाल करने आ अली मिनट नहीं लांदा जवाब देंदा है। एक विचो कहंदा ठहरो मैं सवाल करना, उन्हें आख्या अली ए दस ए बांदर बांदर किवें बन गए, बांदर बांदर किवें बन गए, हाथी हाथी किवें बन गए, सुवर सुवर किवें बन गए। फरमाया हाथी तां बन गए नबिया दियां नकलां करदे सन टुच्चां करदे सन, अल्लाह ने हाथी बना छड़े। ए जड़े सुवर ने सुवर किवें बन गए, उन्हें क्या ए मां बाप दी बेअदबी करदे सन, अल्लाह ने सुवर बना छड़े। ए बांदर बांदर किवें बन गए, बांदर बांदर किवें बन गए। अज जिन्ने बांदर बैठे ने कुर्सियां ते बैठे ने, जिन्ने बांदर ने कदे नबी दे बारे च बकवास, कदे वली दे बारे च बकवास, कदे किते हस्ती दे बारे च बकवास। अल्लाह ने बांदर क्यों बनाए? फरमाया वलियां दियां नकलां करदे सन, अल्लाह ने बांदर बना छोड़े। एक कहंदा या अली सरा ए ते दसो तितर की आंदा है? फरमाया पिछा हट जाओ, अली दी नमाज दा टाइम हो गया है। वो सारे इकट्ठे होके घेरा पा के अली नु नमाज नहीं पढ़न देनी। ओना आख्या अली साडे सवालों का जवाब दे, तनु ए दस तित्तर की आंदा है? फरमाया तित्तर आंदा है सुभान रब्बियल आला, सुभान रब्बियल आला। उन्हें क्या जनाब मेंढक की आंदा है, डड्डू की आंदा है, मेंढक की आंदा है? आपने फरमाया मेंढक कहंदा है अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ये केड़े कॉलेज विच पढ़ के आया, केड़ी यूनिवर्सिटी के अंदर पढ़ के आया है? ए अली केड़ी पीएचडी करके आया है? दसिया मौला अली ने मैं नबी दी जुबान चूसदा रहा वा, उस लब दे अंदर इतनी ताकत है, दसो उस वजूद विच कितनी ताकत है।
انہاں آکھیا جناب مور کی آندا ہے فرمایا کہندا اللہ الصمد پہلے اپنی خوبصورتی ویندا ہے اپنے پراں نو ویندا ہے اپنے پراں نو پھلا کے خوبصورتی ویکھ کے جدوں نظر جاندی ہے پیراں ول کہندا ہے اللہ الصمد تو بے نیاز ہے جناب مولا علی اے دسو کون سے جانور ہیں جو بچے دیتے ہیں کون سے جانور ہیں جو انڈے دیتے ہیں مولوی ممبر تے بہ کے آندا نبی نو دیوار دے پرلے پاسے دا پتا کوئی نہیں او میں آکھیا کل دیا انیا اے نبی دے قدماں وچ بہن والے فرمایا پیچھا ہٹ جو میری نماز دا ٹائم ہو گیا انہاں آکھیا نہیں آئے علی اے بتا کون سا جانور ہے جو بچے دیتا ہے آپ نے فرمایا جاؤ لیبارٹریاں دے اندر چلے جاؤ جاؤ دنیا چھان مارو جتے کان بار نے پوجیا کو سبحان اللہ جس جانور کے کان باہر ہیں وہ بچے دین دے علی دی سرجے مکئی بہ جائے علی دی سرجے جڑا جانور جتے کان بار نے وہ بچے دین دے جتے کان اندر نے او انڈے دین دائی دنیا دی تاریخ پڑھو ڈاکومنٹری پڑھ کے ویکھو ہن نیٹ دے اوتے ہر چیز موجود ہے او مچھلی ڈالفن اتنی بڑی ہے کان اندر نے انڈے دین دیے خرگوش بالکل چھوٹا ہے کان پار نے اے بچے دین دائی او اے عدید علم اے علی دا علم مولا علی دا علم مولا علی نے فرمایا ہن میں پوچھاں تساں پوچھ لیا انہاں کہ جی دسو ہن کیڑی کیڑی راگ ہے جڑی خون علیحدہ علیحدہ ہوندا ہے سائنس تو سب پڑھو تو سنو آپ نے فرمان دینے دل وچ ایک جگہ تو پانی ہوندہ ہے جڑا منہ وال راگ ہو تو خون ہوندہ ہے نک چو نکلے تے خون علیحدہ ہے کن چو نکلے تے رنگ علیحدہ ہے اکھ وچو نکلے تے رنگ علیحدہ ہے جسم چو نکلے تے رنگ علیحدہ ہے فرمایا ہن میں پوچھاں نانا سواد نہیں ہے تہاڈے جواب دا ہن میں پوچھاں انہاں آکھیا تو مگروں پوچھی پہلا سانو محمد دا کلمہ پڑھا او جڑے وارث بن کے بیٹھے سن علم دے تے پتہ کی کہندے نے کلمہ پڑھ کے کہندے نے میں مرید ہاں جڑے علی نو منن والے او بولن باقی کچھاں دے حد ایک چپ کر تالے مار لین میں مرید ہاں علی دا میرا پیشوا علی اے میں مرید ہاں علی دا میرا پیشوا علی اے میں مرید ہاں میرا پیشوا علی اے میں مرید ہاں مرید ہاں علی دا میرا پیشوا میرے پیر دا سوالی دنیا دا ہر ولی اے میں مرید ہاں اچھا اے میں شعر مکمل کرنا تے جنہاں جنہاں پیسے دینے نا مسجد واسطے اٹھ کے دئی جان تاں کہ باج تھوڑا وقت بچ جائے جنہاں جنہاں دوستاں دے آکھیا ہویا جنہاں دے رہندے نے او بھی دین تے جڑے نویں آئے نے اگوں او بھی دین اچھی تے جلدی دے نال میں مرید ہاں میرا پیشوا علی میں مرید ہاں علی دا میرا پیشوا علی میرے پیر دا سوالی دنیا دا ہر ولی میں مرید
अली दा फरमाया मुस्तफा ने फरमाया मुस्तफा ने ए सानू तो कोई ना आखे फरमाया मुस्तफा ने ए सानू तो कोई ना आखे मैं हां फिरा अली दा मेरा फिरा अली ए मैं मुरीद हां अली दा मेरा पेशवा अली ए मैं मुरीद हां अली दा मेरा पेशवा